ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਿਹਾ ਟੌੜਾ ਸਾਹਿਬ ਸਨ ਐਮ ਪੀ ਵੀ ਲੜਦੇ ਸੀ ਰਾਜ ਸਭਾ ਵੀ ਲੜਦੇ ਸੀ ਮੈਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਬਣੀ ਮੈਂ ਐਮ ਐਲ ਏ ਵੀ ਸੀ ਅਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵੀ ਬਣੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਪਾਰਟੀ ਹੁਕਮ ਕਰੇਗੀ ਤਾਂ ਚੋਣ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਲੜਾਂਗੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਜੀ ਉਹ ਸਿੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲਾਲਚ ਵਾਸ ਆ ਕੇ ਅਤੇ ਧਰਮ ਪਰਿਵਰਤਨ ਕਰੇ ਉਹ ਸਿੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋ ਸੰਸਥਾ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਜਾਤ ਬਰਾਦਰੀ ਨੂੰ ਥਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਰਤਨੀ ਜਥੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ ਮੰਜੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਦੀਵਾਨ ਹਾਲ 'ਚ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਪਰਪੱਕਤਾ ਪੂਰੀ ਚਾਹੀਦੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਹੀ ਰਾਗੀ ਜਥੇ ਤੋਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਰਾਗੀ ਜਥੇ ਤੋਂ ਮੰਗ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੁਸੀਂ ਮਾਣ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਔਰਤਾਂ ਕਿ ਇੰਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੀ ਇੱਕੋ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹਨੇ ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੂੰ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਮਾਨਤਾ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਰਮ ਨਾਲ ਰਾਗੀ ਲਾ ਸਕਦੀ ਆਪਣੀ ਕਣਕ ਨਾਲ ਢਾਡੀ ਲਾ ਸਕਦੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸਕੱਤਰ ਲਾ ਸਕਦੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਲਾ ਸਕਦੀ ਦੇਖੋ ਬੇਅਦਬੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕੋਈ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਗੁਰੂ ਗਿਆਨ ਹੈ ਗੁਰੂ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕੌਣ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਕੌਣ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰ ਸਕੀਏ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਅਕਲ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਨਿਕਲਦਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਕੋ ਸਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕੁਤਾਈ ਕੀਤੀ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਫੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਦਵਾਇਆ ਕਿ ਇੱਕ ਅਮਰਤਾਰੀ ਸਿੰਘ ਮੰਦਰ ਜਾ ਸਕਦਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਪੂਜਾ ਦੇ ਉਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨੂੰ ਪੂਜਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਪੂਜਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਿੱਕਾ ਵੀ ਲਵਾਇਆ ਉਹ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਫਾਲੋ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਹ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਵਾਬ ਲਓ ਨਾ ਆਪਣੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰਸਟਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਲਜਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ 'ਚ ਸੈਕਸ਼ਨ 85 'ਚ ਸੈਕਸ਼ਨ 87 'ਚ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਪਿਛਲੇ ਵਿਚਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਅਗਲੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਖਰਚਾਂ ਦਾ ਜਾਂ ਮੁਲਾਂਕਣ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਲੈਣ ਵਾਲੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਪੂਰਾ ਵਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਲਾਸਟ ਇਸ ਸੈਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮੀਟਿੰਗ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸ ਸੈਸ਼ਨ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਅੰਤਲੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਲੀ ਜਿਹੜਾ ਚੋਣ ਦੀ ਤਰੀਕ ਹੈ ਉਹ ਫਿਕਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ 29 ਨਵੰਬਰ ਰੱਖੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ 21 ਦਿਨ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਐਤਵਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ 29 ਨਵੰਬਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤਰੀਕ ਫਿਕਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੀ ਅਹੁਦੇਦਾਰਾਂ ਦੀ ਐਗਜ਼ੈਕਟਿਵ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੀ ਚੋਣ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਦੂਸਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ 100 ਸਾਲਾ ਅਸੀਂ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੋਵਿਡ ਕਰਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਉਹ ਫੰਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਪਰ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮੰਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਵਾਨ ਹਾਲ 'ਚ ਜਾਂ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਤੇ ਅਸੀਂ ਧਾਰਮਿਕ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਰਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸਾਂ ਲਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਅਸੀਂ ਡਿਬੇਟਸ ਕਰਾ ਕੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਉਹ 100 ਸਾਲਾਂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ 100 ਸਾਲਾ ਸ਼ਤਾਬਦੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆਏ ਹੁਣ ਉਹਦੀ ਸੰਪੂਰਨਤਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ 15 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ 15 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮੰਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਵਾਨ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ 100 ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਦੁਹਰਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੀਆਂ ਕਦਰਾਂ ਕੀਮਤਾਂ ਇਹਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਜਾਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਲੇਖਾ ਜੋਖਾ ਜੋ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਨਾਲ ਬਣੀਆਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ 15 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਮੰਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਵਾਨ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਸੰਪੂਰਨਤਾ ਦਿਵਸ ਮਨਾਈ ਜਾਏਗੀ ਇੱਕ ਅਸੀਂ 400 ਸਾਲਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਬਦਸਤੂਰ ਇਹ ਸਮਾਗਮ ਜਿਹੜੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਗੁਰਮਤਿ ਦੇ ਸਮਾਗਮ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 200 ਲੜਕੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਫਰੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇਣ ਲਈ ਗੁਰਸਿੱਖ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਾਖਲ ਕੀਤਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ ਮਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਕੌਰ ਖਾਲਸਾ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 72 ਲੜਕੀਆਂ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਉੱਥੇ ਬਕਾਇਦਾ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਕਰਕੇ 72 ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਦਾਖਲੇ ਦਿੱਤੇ ਔਰ ਪੂਰੀ ਉਹਦੀ ਜੋ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਉਹਦੀ ਮੈਸ ਦਾ ਖਰਚਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਖਰਚਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹ ਫਰੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਧਾਰਮਿਕ ਸਿਖਲਾਈ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੂਰੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵਾਧਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਉਂਕਿ 400 ਸਾਲਾ ਸਮਾਗਮ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ 400 ਲੜਕੀ ਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤਰਨ ਤਰਨ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਅਸੀਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ 'ਚ 200 ਲੜਕੀ ਹੋਰ ਭਰਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਮਾਝੇ ਵਾਲੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਦੂਰ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਰੱਖਣਾ ਹੋਸਟਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ
200 लड़की सी माता गुजरी जी का जिथे विआह होया सी माता गुजरी विच करतारपुर बनिया होया उस करतारपुर दे विच 200 लड़की होर ते 200 लड़की उत्थे जिन्हां नूं सारी एजुकेशन फ्री डाइट फ्री सारी ट्रेनिंग फ्री सारी जिहड़ी धार्मिक विद्या सारी सिखलाई की जाऊगी। और मैं बेनती करती हाँ कि जिहड़ियां भी लड़कियां गुरसिख लड़कियां अमृतधारी लड़कियां जिहड़ियां साडियां अजे कॉलेजां विच नहीं दाखल होईयां वह सारियां उस कॉलेज च दाखल होवो तां जो असीं अपनी ये 400 साल की जिहड़ी शताब्दी गुरु तेग बहादुर साहब जी की है उन्हूं मनाउण हित जिहड़ा असीं ये प्रोग्राम शुरू किया उहदे च असीं सेवा पूरी कर सकी। पिछले समय के अंदर बड़िया आफत आईया भावें किसानी संघर्ष की गल कर लो भावें कोविड के समय की गल कर लो अज दी एग्जैक्टिव ने यह बहुत तसली प्रगट की है कि जिन्नी असी किसान संघर्ष के योगदान पा सकते सी अपनी समर्था तो वध असी करन दी कोशिश की है भावें वह गुरु के लंगर की गल सी भावें उत्थे रिहायशां की गल सी भावें मैडिसन्स की गल सी भावें किसी किस्म की आर्थिक तौर के उत्ते इकनोमिकली किसी की मदद करने की लोड़ सी वह अज की सारी जी एग्जैक्टिव सी इन्होंने बहुत सर्वसंमति दे नाल ये प्रशंसा का मता भी पाया कि जेड़ा साडे मुलाजम सी साडे सकत्तर सन इन्हां सारिया ने बड़ा कोऑपरेट किया ते साल असी पूरी शांति दे नाल जेड़ा असी काम कर सके हैं ते हर एक ने वध तो वध जिथे ड्यूटी लाई है भावें कोई आफत सानू यूपी च आ गई है यूपी च किसानों प्रति आई है उत्थे जाके भी पहुंचे हैं भावें दिल्ली च होई है सिंगापुर ते होई है हरियाणे च होई है जां कितें कश्मीर विच भी कोई प्रॉब्लम आ गई है असी हर थां दे उत्ते कोशिश की है कि उत्थे पहुंचीए ते सारी अज दी एग्जैक्टिव जिहड़ी है इन्हां ने बहुत आपसी बैठ के तसली प्रगट की है कि सानू जो साडा फर्ज सी असी अपने फर्ज की पूर्ति करन वास्ते कामयाब होए हैं ते श्रोमणी गुरद्वारे ड्यूटी बनती सी उहदे विच असी वध तो वध अपनी सेवा का योगदान पाया। एक जिहड़ी साडी टीम गई सी कनेडा दे विच कैनेडा दे विच गई टीम जिहड़ी है इन्नी तसली सानू होई है कि ये उत्थों दे गुरद्वारियां दे तकरीबन 73 कमेटियां जिहड़ियां सन 70 तो 75 गुरद्वारा प्रबंधक कमेटियां भावें वह टोरंटो सी भावें वह सरी सी भावें कैलगरी सी भावें वख वख स्टेटां दे विच और ये लगातार उन्हां कमेटियां नूं मिल के मीटिंगां करते रहे दो ढाई ढाई घंटे उन्हां नाल सलाह मशवरे करते रहे क्योंकि सानू बड़ी मुश्किल आती सी जदों असी गुरु ग्रंथ साहब जी के सरूप बाहर भेजने होंगे है तो कोई ना कोई साढ़े को कुताही जिहड़ी हुंदी सी वो मीडिया राही जदों बाहर निकलती सी उहदे नाल साडी बड़ी चर्चा जिहड़ी सी नैगेटिव बनती सी असी ना चाहुंदिया होया भी ये गलतियां होन असी चाहुंदे नहीं सी भी ये होन भी ये ना चाहुंदिया होया भी असी ये कोई ऐसी गल करिए पर फिर भी जे कितें कोई कुताही संगत दे ध्यान च आ जांदी सी तां भी असी परेशान हुंदे सी साडी बड़ी चिंता बनती सी जदों असी किसे हवाई जहाज राही भेजना हुंदा सी चार्टर राही भेजना सीगा तां भी उहनूं स्पैशल करवाउणा पैंदा सी 9-9, 10-10 करोड़ रुपए दा चार्टर करवाउणा पैणा तां भी असी गुरेज करदे सी भी इन्ना पैसा कौम दा सी कितना बर्बाद कर सकते हैं जे असी कारगो राही भेजते हैं जां कोई बस असी शिप विच राही भेजदे सी तां भी उत्थे बड़ा समा लग जांदा सी दो दिन कई बार खलोना पैंदा कुदरती है सरकारां दीआं जिहड़ियां फॉर्मैलिटीज़ है वो करन वास्ते सानू उत्थे खलोना भी पएगा बाहर बस भी खड़ी होएगी वो जिहड़ी चर्चा बन जांदी सी उहदे नाल साडा बहुत ज़्यादा जिहड़ा अक्स सीगा उहनूं ढा लगदी सी ठेस पहुँचती सी सो संगत दे मनां नूं ठेस पहुँचती सी असी फिर एक फैसला किया कि साडी जिहड़ा वफद है वह कैनेडा च जाए फैसला ये किया कि असी कोई प्रेस जिहड़ी है बाहर लगाईए क्योंकि जिहड़ी अज बाहरली संगत है जिन्ने क पंजाब च लोग है उन्ने क सिख जिहड़े है बाहर वस गए मेरे ख्याल उतों ज़्यादा ही हो गए होणगे वो जिहड़े सिखां दा साडे नालों आपस में तालमेल टुटता जा रहा है वो तालमेल जिहड़ी है आपस में फिर बनाउण वास्ते कि साडा उत्थे कोई ना कोई ठार होवे भावें वह प्रेस असी लाइए भावें असी सिख मिशन उत्थे तैयार करिए भावें दफ्तर तैयार करिए जिहदे नाल साडे वो जिहड़ा उत्थे दा प्रीचर है प्रचारक है उत्थों इंग्लिश स्पीकिंग जां उन्हां लैंग्वेज विच जिहड़े पढ़दे बच्चे है उन्हां विचों लए जाण ते उन्हां नूं एजुकेट किया जाए तां जो उत्थे साडी जिहड़ा प्रचार है वह सही ढंग दे नाल संगत विच जा सके सो उत्थे जदों गए है बड़ी तसली भी हुई ते खुशी भी हुई है हर कमेटी ने
जे कोई दो चार व्यक्तियों ने कोई गल की भी होएगी तो बड़े ठरमे स्पष्टीकरण किया कि श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी का यह गल है कितने कमी आई है, सुझाव भी दिते है, सुझाव भी उन्होंने सानू भेजे है। तो ये सारिया पर एक गल है कि जिन्या कमेटियां मिली 70 तो 75 उन्होंने सारिया ने ही ये बड़ी खुशी जाहिर की है कि श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी बाहर आके जरूर अपना दफ्तर अपना मिशन और अपना जी प्रेस है वो इतने लगावे ता जो जिन्ना मटीरियल सानू चाहिए हो इतने वंडिया जा सके। तो इतों अपनी जिनी लिटरेचर है भावें वह इतिहासक है भावें गुरु इतिहास का भावें सिख इतिहास का सिद्धांतिक तौर के उत्ते कोई सिख रहत मर्यादा किताबा होंगे वह सारिया सानू समय ना मिलती रहन ते नाल नाल साडे जिहड़े कॉलेज है उत्थे सिख मिशनी कॉलेज खोल के ते उहदे विच असीं बच्चे ट्रेन कर सकीए ग्रंथी बना सकीए प्रीचर बना सकीए। यह उन्होंने तसली महसूस की है कि असी और यह भी गल है कि उन्होंने कहा शुक्र है कि यह वफदा है। तुसीं हैरान होवोगे कि उन्होंने असी लोकी कहिंदे सीगे कनेडा भेजना वफद की लोड़ है कि इस तरह की गल करते सी पर हैरानी की गल है कि उन्होंने जिस तरह बहुत ही सत्कार दिता हर एक ने इन्हों सन्मान करके तोरिया हर एक ने अपने सुझाव भी दिते और बड़ी तसली दवाई है कि असी तुहाडे नाल है। और तुसीं हैरान होवोगे तीन थावां तो तीन संस्थावां दे मुखियां वल्लों जगह देने वास्ते ऑफर की गई। श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी उन्होंने कहा भावें जिन्नी 6 एकड़ 10 एकड़ जिन्नी जगह की लोड़ होएगी असी तुहानूं जगह भी देवांगे और असी इत्थे तुहानूं जगह नूं बनाउण वास्ते भी ते कईआं ने इह वी कहता कि असी तुहानूं गड्डियां ऑफर मशीनां ला के देवांगे हर चीज़ देवांगे लेकिन इक्को गल है कि कमांड जिहड़ी है केवल तो केवल श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी की होवे किसी के हत्थां च नहीं देना चलावे श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी उहदी देखरेख करे श्रोमणी गुरद्वारा कमेटी श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी क्योंकि कौम नूं जवाब दे है कोई एक व्यक्ति के हाथ में कोई आ गई चीज़ तो वह जवाब दे नहीं हुंदा। सो इस करके संस्था विच इन्ना विश्वास करके उन्होंने सानूं मान दिता कि श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी आप इहनूं तैयार करे साढ़े कोलों सेवावां दे विच जिन्ना हिस्सा पा सके भावें वह जमीन के तौर के उत्ते भावें असी मशीनां दे तौर के उत्ते भावें कोई कमरे बना के देने की गल है भावें इतों तक कि जोड़े मुलाजम है उन्होंने तनखाह देने वास्ते भी उन्होंने कहा कि जिन्ने चेर इतने रहने असं तनखाह भी उन्होंने देवे और गड्डिया भी असं तो देवे बसा कि वह बसा तुम इतों छपाई करके गुरु ग्रंथ साहब अमेरिका लैके जाओ सारिया स्टेटा लैके जाओ। और मैं इस गल की खुशी हुई है कि सिख कित भी बसता वह श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी की सुखना जो सुख मंगता वो अरदास करता चढ़ती कला की यह साढ़े मन के उत्ते बड़ी वड्डी तसली आई है तो राहत मिली है कि सिख कित भी बैठा वो अपने धुरे नाल जुड़िया होया श्री दरबार साहब नाल जुड़िया होया श्री अकाल तख्त साहब नाल जुड़िया होया कि श्री अकाल तख्त साहब की माण मर्यादा जो बनाई रखना तो श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी उत्थे बाहर आना बहुत जरूरी है क्योंकि उत्थे अज भी गुरुद्वारे आपस में बड़े वे कलेश भी हो जाते हैं लड़ाइया भी होंगे झगड़े भी होंगे वो समझते हैं कि जे श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का इतने कोई होएगा कोई थोड़ा बहुता तो सानू ये फायदा होएगा कि असी अपनी अप्रोच जी है उत्थे कर सकांगे। जी वही प्रेस इस करके लाने लगे हैं भी जिनी लोड़ पवे उत्थे क्योंकि साढ़े को हुण मंग आई है कि 200 भेजो कोई कहिंदा 400 भेजो कोई कहिंदा 100 उत्थे किन्नी लोड़ है पहलां जगह देखी जा जिदा हुण देखदे आ प्रचारक जाके पहलां जगह देखी जाएगी कि उत्थे लोड़ हैगी कि नहीं हैगी कि जिहड़ा सरूप कोई विरध हो गया उन्हूं वापस लैके आवांगे इदां उन्हां नूं लिजाणा कई थावां दे इदां दे सानूं केस मिले है जिहड़े अटैचियां च पा पा के लैके गए अटैची विच पा के लैके जाणा सब तो वड्डी ये बेअदबी समझी जाती है क्योंकि पंज प्यारे पंज सिंह साहिबान जाण फिर वह नाल लैके गुरु साहब दा सरूप लैके जाण ते जदों कोई एक अटैची च पा के लिजाएगा जहाज विच फिर वह तो समझो दूजियां किताबां वांगू समझिया जांदा गुरु ग्रंथ साहब नूं अटैच च पा के नहीं लिजाया जा सकता। सो इस करके मैं तुहानूं कहा कि मैं क्या हाँ जी उत्थे छपाई की जाएगी और जिथे लोड़ पैगी उत्थे पहुँचाया जाएगा। एक जड़ा जी प्रेस वाला हो गया नहीं नहीं मैं नहीं करो करो तुसीं करो सारे मुलाजम साढ़े होंगे। ये है कि उत्थों के वक् वक् भाषावां बोलने वाले जिहड़े लोग पढ़े लिखे होंगे
जेडे गुरसिख उत्थे साडे नाल जुड़ना चाहणगे उत्थे पढ़ना चाहणगे उन्होंने असीं विच लवांगे और जे कोई सर्विस भी करनी चाहेगी असीं उहदे विचों उत्थों लै सकदे हां। ये अजे फाइनल करांगे जी। सिंह साहब को असीं रिपोर्ट भेजी क्योंकि उन्होंने सानूं कहा सीगा कि इहदी रिपोर्ट तैयार करके लियाओ। ये श्री अकाल तख्त साहब रिपोर्ट असीं भेज देनी, साडे कोल आ गई अज्ज पास करती है कि इहनूं उत्थे भेजिया जावे। वह सानूं हदायत करनगे फिर असीं जगह सिलैक्ट करांगे क्योंकि ये तीन थावां उन्होंने सानूं दित्तियां, ये बाद विच बैठ के सिलैक्ट की जाऊ भी कि जगह के उत्ते जाके खोल। जी देखो कैनेडा च जे गया सी वफद, ऑस्ट्रेलिया तो भी सानू टेलीफोन आ गए हैं भी जे तुसी चाहो तो असी इत्थे भी तुहानू कोऑपरेट करांगे, इत्थे असी जगह देवांगे। तुसी हैरान होवोगे कि यूरोप दे विच्चों भी अमेरिका दे विच यूबा सिटी च असी ऑलरेडी साडा उत्थे 4 करोड़ रुपया असी भेजिया होया, असी पैसा जमा कीता बैंक दे विच, उत्थे भी असी जगह देखने लई है। पर असी सोचदे जे कैनेडा च भी बन जाए असी पहुँचा सकते उत्थों क्योंकि उत्थे थ्रू मतलब बसा राही नेड़े चली जाती है। चलो मेरा कहने तो भाव है कि प्रेस का असी जरा सोचा सी वह वफद गया सी, उन्होंने रिपोर्ट लिया है वह असी सिंह साहब को भेजांगे जदर श्री अकाल तख्त साहब जी फैसला करके अगर दसनगे भी असी अगों की करना। ये समा लग सकता कोई महीना 2 महीने पर यह है भी प्रिंसीपली असी ये काम शुरू किया भी असी करना। तीजा जरा पहला भी सिंघू बॉर्डर उत्ते जां दूजे बार्डर उत्ते कोई भी जड़ा अपनी जान गुआ गया उन्होंने असी 1-1 लाख रुपया दें दे रहे। टिकरी बॉर्डर के उत्ते बीबियां बैठी हुई सन 97 ते एक टिप्परा चढ़िया ते वह भी फैसला किया गया कि उन्होंने बीबिया भी 1-1 लाख रुपया जड़ा वो दिता जाए, जड़िया फटड़ हुई उन्होंने भी ते जड़े उत्थे जिन्हें जान चली गई है उन्होंने भी। सो कहन तो भाव कि पहला भी असी मैडिकली भी 5 वैना उत्थे खड़िया रखी सारे असी सहूलत जिहड़ियां असी बनदियां सीगियां इत्थों तक के पखाने बना के भी दिते वो सारिया जिहड़ियां असी पहला सेवावां कीतियां उहदे ते एक ते तसली प्रगट कीती और जे कितें लोड़ भी पवे फिर असी करा। मैं कहा बाकी कुछ साडियां तस्वीरां लगन वालियां जिहदा कुलदीप सिंह वडाला दी तस्वीर है वह पास कीतियां गईयां। होर दसो जी तुसीं पहला नंबर 1 ते जी मेरे कोई लिस्ट नहीं आई कि जे किसी ने सिख ने धर्म परिवर्तन किया हो सिखा ने पहला मैं चलो मेरे कहने तो भाव के मैं कईयों नूं कहा कि जे किसी के ध्यान में आया जे किसी ध्यान देखो मेरी सुन पहला जवाब सुना मैं मेरे मैं कईयों नूं कहा कि जे किसी के ध्यान च आई है कोई सिखां दी सिख धर्म परिवर्तन करन दी तो लिस्ट जिहड़ी है कृपा करके दसी जाए ता जो पता लगे एवें ना कि एक बार खबर छप गई तो असी सा मैं तो कर रही हाँ जी मैं तो कर रही हाँ पहला मेरा सुन जां मेरी सुन लो थोड़ी मैं नहीं इस कर रहे हैं मैं क्या असी वो भी गल सुन लो भी जेडे कह रहे हैं मैं मनती नहीं कि सिख जे किसी लालच बस आके धर्म परिवर्तन कर दे मैं तो मनती नहीं इस गल नंबर जी वीडियो वायरल हुई की पता साढ़े को एक मिनट सुन लो साढ़े को कई निहंग बाने आके उ गलत काम करते जो असं फटते हैं तो उन्होंने सिर्फ चला तो वार ही नहीं होंगे बाणा निहंग का होंगे एजेंसियां विच वार देंगे गलत बंदियां मेरी पहले ये मैं दे ला फिर जे तो ना संतुष्टि हो तो कर लियो कर देख बेनती है असी लगातार 1.5 महीने तो 2 महीने साडा घर घर अंदर धर्मसाल चल रहा और डोर टू डोर साडे प्रचारक जेहड़े आ घूम रहे हैं और खास करके माझे विच तकरीबन हर पिंड विच वह घूम रहे हैं कितें भी कोई एक शिकायत नहीं आई कि साडे पिंड दे सिख ने धर्म परिवर्तन किया हो जड़े कहते बार्डर के एरिए चलो जेड़े हो सकता कि सिख ना दूजे भी कोई कर सकते हैं हम कई थावों के उ देखते हैं कोई होर भी हो सकते हैं
मकसद यही है कि असि देखिए पिंड जाके कोई ऐसी गल है और पूरा जी सिख रहत मर्यादा पूरी 18 असी 17 जिहड़ियां ने उह असी दे रहे हां उहनां नूं पैंफलेट जिन्हां दे विच जिहड़े शॉर्ट सिख इतिहास गुरु इतिहास जिन्हां च लिखिया होया और सिख सिद्धांत रहत सिख रहत मर्यादा जपजी साहब दे पूरा विस्तार दे नाल जिहड़ा अर्था समेत कि कहिंदा जिस तरह उहनूं संथिया बहुत बहुत ज़्यादा संथिया। एक मिनट मेरी गल पूरी कर लैंदे करो तुसीं ना सियासी लोकां विकारे ना पाओ मैं आराम नाल तुहानूं समझावांगी। संथिया दिती जा रही है तुसीं हैरान होवोगे जिथे 7 दिन ला के जांदे ना फिर ग्रंथी जिहड़ा हुंदा उहदी ड्यूटी ला के जांदे है वह पिंड वाले कहिंदे जी 7 दिन होर लाओ निक्के निक्के बच्चे छड के बीबियां बजुर्ग आप आगे विच बैठदे है उह कहिंदे जी सानूं बहुत फायदा हो रहा है सानूं तो पता ही नहीं सी कि इन्ना सोहना अर्थ समझा के उहदा पूरा जपजी साहब का जिहड़ा वह सानूं संथिया कराई जा रही है। और मैं समझदी हाँ कि जे इस तरह चल पई लहर अकल नूं फिर अमृत संचार पूरे 10 महीने के 51,000 व्यक्ति ने अमृतपान किया और पूरा डाटा साढ़े को नहीं कि कोई कह दिए अं 2 लाख छकाता हूँ असी श्री दरबार साहब उस दिन असी श्री अकाल तख्त साहब के लहर चलाई है भी असी पूरा यह महीना जी अमृत संचार की लहर चलाई जी पहला भी चलती है तो लगातार व्डे लैवल से सिंह साहबाना ने आप अमृत संचार उत्थे कराया अमृतपान कराया 1,000 तो वध व्यक्तियों ने उस दिन अमृतपान किया। कल श्री आनंदपुर साहब च फिर तख्त श्री दमदमा साहब च फिर इत्थे समाणा फतेह बाबा बंदा सिंह बहादुर दा उत्थे है साडे प्रचारक पिंड पिंड जाके घर घर जाके लिस्टां बना रहे हैं भाई आओ गुरु प्यारे गुरु दे लड़ लगो। सो मेरा कहने तो भाव है कि जे किसी एक भी घर चो वह कहिंदे सानू अजे तक बीबी जी किसी ने नहीं कहा कि साडे परिवार चो साडे गुआंढी साडा ये धर्म परिवर्तन कर गया। देखो कई बार असीं देखते हैं ऐसी परिवार जिहड़े है वाल्मीकि बरादरी है मान लो वह जदों क्रिश्चियन दे प्रोग्राम हुंदा उत्थे ही बैठ जांदे जाके उत्थे जाके उन्हां दी तरह बोलते हैं ये आपस में बैठ सकते हैं आपस में सारे असी भी उन्होंने लोगों के घर जाने प्रोग्रामों के किसी वेले जाते ही है लोग सारे एक दूजे नाल यह नहीं मतलब हुंदा कि जे किसी प्रोग्राम चले गए तो धर्म परिवर्तन हो गया बहिंदे सारे हुण सिख धर्म वाले हिंदू धर्म च भी जाते एक दूजे के हिंदू धर्म वाले सिख धर्म जाते हैं ये नहीं कह सकते कि वह धर्म परिवर्तन हो गया ये साडे समाजी एक दूजे नाल सांझ है एक दूजे नाल धर्म की सत्कार है भाई सांझ भी है धार्मिक तौर पर असी सन्मान भी करते हैं एक दूजे के धर्मों का सत्कार भी करते हैं बहना विच जाना शामिल होना प्रोग्रामों के होर गल हुंदी है लेकिन उस मर्यादा नूं मनना तो उस धर्म नूं मनना वो दूजी गल हुंदी। सो इस करके बार बार निंदा भी करते हैं देखो जथेबंदी पैरा भी दिंदी है अपने कॉलेज स्कूलों के पूरी परिपक्वता ना चलती है और मैं समझती हाँ कि जिन्नी घोर निंदा की जाए जरूरी है असं प्रधानमंत्री तक चिट्ठियां लिखते हैं असं सीएम तक चिट्ठियां लिखते हैं ये देखो असी तो कार्रवाई वास्ते मजबूर कर सकते उन्होंने कि जिन्नी जदोजहद की जा सके तो करिए असी कर रहे हैं। असी सिद्धांतिक तौर के उ लड़ाई लड़ते हैं जी सिद्धांतिक तौर के उ असी जाके सड़कों के उ मुर्दाबाद करनी साडा काम नहीं है असी सिद्धांतिक तौर पर लड़ाई लड़ते हैं। असि हमेशा ही कहने कोई इत्थे आके जरूरी नहीं जिथे मैं बैठदी उथे हमेशा ही कहने देखो असि मता भी पाने असि निंदा भी करते हैं हाउस में ही पास करते हैं। देखो कला चंडीगढ़ च आके होका देना वड्डी गल नहीं होका दे मैं हुण इत्थे बैठी ते की मैं अमृतसर साहब दा होका नहीं दिंदी
मतिया के होके देने होंगे मिलिया जा सकता जी। तीन असी चिट्ठिया पाइया ने अजे तक सानू टाइम नहीं मिलता क्योंकि कुछ दे कोविड के बहाने से जी पहला ये कोविड के बहाने आ गए फिर किसान संघर्ष का शुरू हो गया ये जरा पूरा साल है जिन्ना असी मुसीबत ना लड़े है सानू पता। मैं अपने पीरियड की गल कर रही हाँ भी असी जिन्नी चिट्ठिया लिखी है मिलन वास्ते प्रधानमंत्री जां असी होम मिनिस्टर नूं एक कोविड करके किसी ने टाइम नहीं दिता ना उत्थे कोई जा होया सो ए बड़ा मुसीबत का निकलिया पर फिर भी असी अपने आप नूं कामयाब समझ के ऑलरेडी प्रचारक बीबियां काम कर रही जी। असी सिख मिशनरी कॉलेज जिहड़ा लड़कियां लई वखरा खोल रहे तरन तरन जिथे असी लड़कियां नूं फ्री पढ़ाउण वास्ते खोल रहे क्लासा खोल रहे हैं उत्थे असी सिख मिशनरी कॉलेज जिहड़ा लड़कियां वास्ते थोड़े दिनों में ही असं शुरू कर जा रहे हैं कि इन्हों वक्रा जिहड़ा कॉलेज खोल के दिता ऑलरेडी साडा बेबे नानकी भी मिशनरी कॉलेज चल रहे हैं इधर भी चल रहे हैं असी बीबियां तैयार कर रहे हैं प्रचारक भी संगीत वास्ते भी ढाडी भी कमिश्नर भी सारे तैयार कर रहे हैं कोई ऐसी गल नहीं है पर परिपक्व होकर निकल गया फिर बाद। हाँ जी मैं तो ध्यान रखागी क्योंकि मैं ना कह जो शब्द गलत है वो मैं नहीं बोलना चाहिए मैं अगो ध्यान रखूंगी। नंबर दो एक मैं इन्हों का जवाब देना देखो सिख धर्म के मेरी पीर का सिद्धांत है जदों भी कोई श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी का कोई प्रधान रहा टौड़ा साहब सन एम पी भी लड़ते सी राज्यसभा भी लड़ते सी मैं पिछली बारी बनी मैं एम एल ए भी सी ते प्रधान भी बनी इस करके जे पार्टी हुक्म करेगी तो चोन भी जरूर लड़ांगी मेरा हलका है जी घर वाली है मैं बेघर ही थोड़ो पूरे अधिकार है जी सारे वरत रहे सारे वरत रहे अधिकार असि कोई को खोए थोड़ो है मतलब है कोई जबरी धर्म परिवर्तन करा रहा हो सच्ची गल दसा जी और सिख ही नहीं मैं समझी जी लालचवास आके धर्म परिवर्तन करे वो सिख ही नहीं कोई उधरों बोलिया करो कोई एक जना बोलो ना श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी च सिख धर्म की वह संस्था पिछे ना बोलिया करो सिख धर्म की वह संस्था जिथे कोई जात बरादरी की गल ही नहीं कोई रागी आवे कोई ढाडी आवे कोई प्रचारक आवे कोई मैंबर आवे कोई उत्थे मुलाजम आवे अज तक किसी की एप्लीकेशन आई तो किसी ने पूछा नहीं तू की है सर इको ही है सिख उहदी क्वालिफिकेशन उहदे गुण उहदी धार्मिक तौर दे उत्ते उहदी एजुकेशन दे संबंध जां इह सारी परिपक्वता देखी जाती है सिख धर्म दे विच इको संस्था जिथे कोई जात बरादरी नूं थां ही नहीं
ਵਾਰੀ ਨਾ ਕਰ ਲੋ ਬੀਬੀ ਜੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਿਉਂ ਉੱਥੇ ਸੀਟਾਂ ਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਜਦੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਾਈ ਜਾਂਦੀ ਆ ਉਸ ਸਮੇਂ ਐਸਸੀ ਦੀ ਵੱਖਰੀ ਚੀਟ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਕਿਉਂ ਉਹ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਬਣਾਤਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਮੰਨੋ ਕਿ ਉਹ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਐਜੇ ਸਿੱਖ ਤੇ ਨਹੀਂ ਟਿਕਟ ਉਹ ਭਾਰਤ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਐਜੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉੱਥੇ ਟਿਕਟਾਂ ਐਜੇ ਸਿੱਖ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਨਾ ਪਿੰਡ ਦੀ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਆਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣ ਲਿਆਂਗੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਆਵਾਂਗੀ ਤੇ ਬੀਬੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਰਾਗੀ ਜੱਥੇ ਚ ਹੋਣਗੀਆਂ ਦਰਬਾਰੀ ਹੋਣਗੀਆਂ कीर्तनी जथे बीबिया के उत्थे कीर्तन करते मंजी साहब गुरद्वारा दीवान हाल च उत्थे जिहड़ी परपक्ता पूरी चाहिए अजे तक किसी ही रागी जथे तो बीबिया के रागी जथे तो मंग नहीं आई बाहरों तुसीं कह सकते हो प्रेस वाले सियासी लोग कह सकते हैं ये इधरले आवाज दे सकते हैं किसी भी रागी जथे ने सानू कदी नहीं लिखिया कि सानू श्री दरबार साहब च जो उत्थे सिद्धांतक तौर पर पहरेदारी है असीं तैयार हैं तो सानू मौका दिओ नंबर एक नंबर दो असी इस करके जेडे कॉलेज खोल लगे हैं कि अपनिया क्योंकि सानू सवाल आता से अगे कि जे तुहाडे को सप्लाई नहीं आ रही तुसी फिर तैयार करो सानू इस सवाल करते सी लोकी कि तुसी क्यों नहीं तैयार करते इस करके सिख मिशरी कॉलेज लड़किया लिए तैयार रखन लगे हैं कि असी ही परपक करिए असी तैयार करिए जब तक साडे को सप्लाई ना हो उन्नी चिर तक मंग पूरी नहीं मंग नहीं हो सकती इस करके मेरी बेनती है ये सिर्फ लोग पोलिटिकली बयान देंगे है ये सिर्फ लोग बयान वजो बयान देंगे है वरना पहला अज तक किसी जथे बीबी मैं बीबी बलजीत कौर खालसा सब तो बड़ा जथा समझती हूँ जो तो पिछली बारी मैं आप उन्होंने कहा फोन के उत्ते जे कि लौड़ पवे वो कहते नहीं नहीं मेरे कहने तो भाव कि बीबा नहीं बीबा जी धक्के नहीं बिठा सकती मैं उत्थे मैं कीर्तन आप किया जी मंजी साहब दीवान हाल बीबी खालसा ने किया मंजी साहब दीवान हाल साड़िया बीबिया तांती साजा ना कर दिया रही मंजी साहब दीवान हर थान पर किया जा सकता पर उत्थे कोई शर्त नहीं उत्थे मर्यादा उत्थे शर्त ने किन्नी बाणी कंठ होवे किन्नी उन्हें किन्नी रियाज किया होवे किन्ना उहदा तजर्बा होवे उत्थे हर कोई नहीं जाके बैठ सकता उत्थे मैं भी कीर्तन करती हाँ पर मैं उत्थे नहीं बैठ सकती फिर मैं प्रधान तो मैं कीर्तन कर लूँगी नहीं ये जरूर है तुसीं माण करिया करो औरतां कि इन्ना थोड़ा कि सिख धर्म की एको संस्था जिन्हें एक औरत एडा वा मानता भी अपनी कलम ना रागी ला सकती अपनी कलक ढाडी ला सकती अपने ना सकत्र ला सकती अपने ना मुलाजम ला सकती एक कि बड़ी ताकत उन्होंने दी है वोमेन इंपावरमेंट इतें ही है बिल्कुल नहीं मानता देखो असी मैं समझ गई असी डिक्टेटर नहीं असी संगतां नूं बार बार ये बेनतियां भी करते हैं कि गुरद्वारा एक होना चाहिए नंबर दो किसी भी बरादरी के नाते नहीं होना चाहिए ये हमेशा श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी अपने वालों बेनतियां करती है तुसी पिंडां च वेख लो कि ये महल्लियां च गुरद्वारे बन गए महल्लियावार हुण वो कसूर श्रोमणी कमेटी की करेगी असी तो यह भी करता हुण कि जिथे दो चार गुरद्वरे असी मंजूरी नहीं दे रहे अगला गुरद्वारा खोलन लई असी बंद करता कि जिथे दो चार गुरद्वरे इदां दे हाँ दो किलोमीटर के दूर ते है बाहर कोई डेरे बन गए है वह वक्री गल है पर किसी पिंड असी मंजूरी नहीं दे रहे जिथे ज़्यादा गुरद्वरे असी मंजूरी नहीं अगों दे रहे कि इतने प्रकाश किया जा सके पर लोगों असी इन्ना भी धक्का ज इन्ना डिक्टेटर नहीं कर फिर कह देंगे उल्टा चल पेंदे श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी का काम गुरद्वारे चलाना है कि बंद करवाना है ये साढ़े उत्ते नैगेटिव धारणा लैके आ जाते हैं कि ये बंद कराने आ गए वो ये नहीं कहें कि ये कहेंदे है कि तुम मानसिक जात सभा एक पहचानवो आप इकट्ठे रहिए सांझी बात का उपदेश देिए एक एक गुरद्वारा होना चाहिए ये साड़ी खास भी है तो मेरी हाथ जोड़ के तुहाडे रही फिर बेनती है कि सारे पिंडा वालियां नूं शहरां वालियां नूं ये सोचना चाहिए कि असी बहुते गुरद्वारे ना बनाईए क्योंकि साढ़े को पाठ ही नहीं पूरे हो रहे साढ़े को ग्रंथ ही नहीं पूरे हो रहे इस करके गुरद्वारियां च सेवादार नहीं रखे जा रहे ग्रंथ ही नहीं पूरे पढ़े लिखे रखे जा रहे पूरी उहदी सेवा संभाल नहीं हो रही ताइयों करके थां थां दे उत्ते बेअदबियां हुंदियां क्योंकि एक गुरद्वारा होएगा सारा पिंड आराम नाल ग्रंथी रख सकदा सेवादार रख सकदा पूरी सेवा संभाल कर सकदा सो ये गल्लां दा सानूं भी चिंता पर असी बेवस हो जांदे आ लोकां पिछे
ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਸਨਮਾਨ ਕੀਤੇ ਉੱਥੇ ਕਿਤੇ ਕੋਈ मैनू बड़ा अफसोस है जी, वह गुलशन जी नाल ही रहे, नाल ही MLA रहे, नाल ही बच्चे रहे जी, अज चेता आया उन्होंने भेदभाव की सुन लो। मैं कहना नहीं चाहिए साढ़े किन्ने ग्रंथी, किन्ने रागी, किन्ने वक् वक् बरादरिया संबंधित है, पर उत्थे पुछया ही नहीं जाता है। मुलाजम मेरा ख्याल है कि जे ये कह लिए कि सारे मुलाजमान चो तकरीबन 50% जड़े हो साढ़े इन्हों परिवार हो गए, पर यह नहीं उत्थे कहा। मैं नहीं कह सकती, मैं अपनी जबान चो भी नहीं कहना कि वह इन्हों संबंधित है जां की है, पर उत्थे गरीब उन्हों समझा जाता जिहदा कोई होर सोर्सेज ना हो, वो आके उत्थे सेवा करनी चाहुंदा, वो सेवा करे। देखो लंगर पानी छकाउण वास्ते सारी दुनिया नहीं लगती, उत्थे उही लग सकदा जिहदे अंदर सेवा भावना होवेगी, जिहदी भाव मेरा ये सब तो पहला मेरा ही सवाल है, ये सब तो पहला मेरा ही मत है, और मैं भी चाहनी है कि इन्नी परिपक्वता लियाउण कि कट जान सका इन्हां नूं, वह इन परिपक् होकर आने वो कट्टन सका तो उन्होंने मौका मिले। पर गल हैगी है कि अजे तक मैं पहले ही किया कि किसी तुहाडे कोल कोई ऐसा जथा हो, देखो कालज विचों संगीत सीख सकता कोई, तांती साज सीख सकता कोई, लेकिन इन्नी पूरी बाणी कंठ करनी, पूरा 3 घंटे 4 घंटे सवेरे आसा जी की वार लाने वास्ते किन्नी बाणी चाहिए है, भाई गुरदास की बाणी कंठ करनी पैंदी है, किन्ने सारे गुरु ग्रंथ साहिब किन्ने शब्द चेता होने चाहिए है, ये सारिया चीज़ों का उत्थे ध्यान रखना पैंदा, मुल्क दे लोकां नूं सुनना हुंदा। इस करके कोई नहीं जी, अरदास करो कि बीबियां उठन। देखो चिंतित हो जो सिख हो, चलो तुम समझते हो गए, मैं तो समझती थी, जो सिख का सिद्धांत नहीं वह सिख कि हो सकता, जोड़ा सिखी के सिद्धांत नहीं चलता उन्होंने तुम सिख कहते हो, सिख मीनस वो विचारधारा सिखी वाली हो, सिख के सिद्धांत चलता होता अंदर परिपक् हो सिखी वास्ते तो गल कर सकता, बाकी तो सारी दुनिया करी जाती है जी। देखो बेअदबी जी है, वैसे तो गुरु की बेअदबी कोई कर ही नहीं सकता, गुरु ज्ञान है, गुरु रोशनी है, गुरु की बेअदबी कौन कर सकता, असी कौन है कि वो बेअदबी कर सकीए, ये तो साड़ी अकल का जनाजा निकलता जो तो असी गलत काम करते, ये तो साड़ी मूर्खता ही है, असी अपना जनाजा कटा लें कि असी एडिया कुताइया करते हैं कि असी पछाणदे नहीं कि गुरु जोत के नाल असी किदां दा सत्कार करना, किदां दी श्रद्धा रखनी है, ये साडा अपना जिहड़ी सोच है वह कमी है, वह की कह गलत है, असी मतलब अपने तरस करनी करना चाहिए सानू भी असी सियाने हो इस गल के उत्ते। सो जिहड़ी दूजी गल हैगी है, सरकारां नूं इस वास्ते पूरा तकड़े होकर हथ पाउणा चाहिए। देखो साढ़े जिन्हें भी गुरद्वारों में कोई ने आके कुताई की माड़ी मोटी, असी उस वेले फड़ के उन्होंने अंदर दवाया, सरकार नूं असी हर थां ते लिख के दिता कि सानू ब्रेन मैपिंग करा के दिओ, असी अर्जियां दिंदे हैं, कोर्ट दिंदे हैं, पर ब्रेन मैपिंग नहीं करा के दिंदे। जिस कहिंदे नारको टैसट कराओ, वह नहीं अज तक किसी का कराया। सरकार नूं तवज्जो देनी चाहिए है कि जे असी इन्ने चिंतित है तो उन्होंने भी नाल चिंतित होना चाहिए कि जे हो सकता कि उहदे चों कोई ऐसी अज आनंदपुर साहब सी वह कड़ी जुड़ गई सारी बाबे साध नाल जुड़ गई, जदों उत्थे सरसे वाले जिहड़ा सीगा सरसे वाले नाल वह जुड़ गई, उत्थे जम्मे पले वह कुड़ी, PhD की वह पंज पढ़िया, उन्हें विआह ली, इहदा मतलब इहोजे लोग तैयार किए जाते हैं जिहड़े कि ये जाके इहोजे काम करन जिहदे नाल सारे लोगों की पीड़ा होवे। सो मेरा कहने तो भाव है कि सरकारां नूं बहुत सख्ती नाल लैना चाहिए ता जो किसी की हिम्मत ना पवे कि वह मुड़ के इहोजे काम करन। और श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी असीं जिथे देखते हैं जग सुचेत होकर जाने साडे गुरद्वारियां जे किसी ने माड़ा मोटा भी कोई आके की है तुरंत फड़ के असीं अंदर दिते है, क्योंकि असी देखो असी सीधे तौर के उत्ते ना किसी वढ़ सकते हैं, ना किसी बहुता मार सकते हैं, फिर तुहाडे वर्गे अखबारों ने लिख देना आ देखो जी जुलम, आ देखो जी तशद्दद, आ देखो जी आपे कानून हाथ च लै रहे, ये सारिया चीज़ा जिहड़ियां देखनिया पैंदियां। सो इस करके मेरी बेनती है कि सगा सरकारां नूं एक तकड़े होना चाहिए ता जो तुसीं करदे दो ही हो सारे, एक नहीं कोई भी करदा, कोई भी कर लैंदे नहीं तो सख्त करो।
ਸਵਾਲ ਹੀ ਸਖਤ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦਾ। ਪਰਸੋਂ ਇੱਕ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸ਼੍ਰੀ ਸ਼੍ਰੀ ਰਵੀ ਸ਼ੰਕਰ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਸਾਧਵੀ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਗਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਜਨ ਲਿਖਿਆ, ਥੱਲੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਫੋਟੋ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਫੋਟੋ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਫੋਟੋ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਨੋਟਿਸ 'ਚ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲ ਵੀ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਸੀ ਕਾਰਵਾਈ ਪਾਰਟੀ ਉੱਤੇ, ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਬੜੀ ਪੁਰਾਣੀ, ਬਾਬੇ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਵੀ, ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਹੈ ਔਰ ਰਿਵਾਈਵ ਹੋ ਕੇ ਆਈ ਹੈ। ਬਾਬੇ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਵੀ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਲਿਖਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਾਫਾ ਸੀ ਉਹ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਲੈ ਲਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦਾ, ਉਹ ਤੋਂ ਈਮੇਲ ਮੰਗਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਸਖਤੀ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਅੱਗੋਂ ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਪਾਸ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਦੇਖੋ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਮਤੇ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਆਈਆਂ ਉਸੇ ਦਿਨ ਹੀ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ, ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਗਲਤੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਫਿਰ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਇਦਾਂ ਦੀ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਵੀ ਦਰਜ ਕਰਾਈ ਜਾਏਗੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਫੈਂਸ ਬਣਦਾ ਹੋਏਗਾ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਅਫੈਂਸ, ਉਹਦੇ ਦੁਆਰਾ ਅਸੀਂ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਨੱਥ ਪਾਈ ਜਾ ਸਕੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਅਪਲੋਡ ਹੋਈ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਡਾਊਨਲੋਡ ਵਾਪਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਪਸ ਕਰ ਲਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜੀ, ਉਹ ਵਾਪਸ ਕਰਕੇ ਮਾਫੀਆਂ ਵੀ ਮੰਗ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਵਾਰ ਵਾਰ ਉਹੀ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਜੀ, ਜਿਸਦਾ ਇੱਕ ਉਹ ਪੰਜਵੀਂ ਪੌੜੀ ਪੌੜੀ 'ਚ ਪਾਤਾ ਸੀ ਮੋਦੀ ਦਾ ਨਾਂ ਪਾਤਾ, ਉਹ ਦਰਅਸਲ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਕਰਾਇਆ ਪਰ ਉਹ ਫੇਰ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਲੋਕ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ। ਮੇਰਾ ਦੂਜਾ ਸਵਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਧਰਮ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਖਤਰਾ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਸਿੱਖ ਪਰਪੱਖ ਨੇ, ਕੀ ਇੱਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਸਿੰਘ ਮੰਦਿਰ ਜਾ ਸਕਦਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਪੂਜਾ ਦੇ ਉਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨੂੰ ਪੂਜਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਪੂਜਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਿੱਕਾ ਵੀ ਲਵਾਇਆ, ਉਹ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਫਾਲੋ ਕੀਤਾ, ਕੀ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਇਹ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਵਾਬ ਲਓ ਨਾ ਤੁਸੀਂ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਬਹਿਦ ਇਹ ਕਰਨੀ ਵੀ ਹਰ ਧਰਮ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਸਿਆਸੀਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ। ਇੱਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਸਿੰਘ ਜੇ ਸਿਆਸੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ 'ਚ ਛੂਟ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਦੀ ਖੜਕਾਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਨਮਾਨ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੰਦਰ। ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਕਤ ਮੈਡਮ ਉਹ ਆਪਣਾ ਇਸ਼ਟ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਆ ਲੇਕਿਨ ਸਨਮਾਨ ਕਰਦੇ ਦੂਜੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਸਿੰਘ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਫਾਲੋ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸਖਤੀ ਵਰਤਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਹੋਇਆ ਚਾਹੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੋਈ ਤੇ ਚਾਹੇ ਅਕਾਲੀ ਸਰਕਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਫਾਈ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ? ਦੇਖੋ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜੋ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਇਆ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸਿੱਟ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂ ਸੀ ਬੀ ਆਈ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਉਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੰਗ ਸੀ ਕਿ ਸੀ ਬੀ ਆਈ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਸਿੱਟ ਬਣਾਈ ਤਾਂ ਇਮੀਡੀਏਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਧਰਨੇ ਲਾਤੇ ਕਿ ਸੀ ਬੀ ਆਈ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਸੀ ਬੀ ਆਈ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਸਮਾਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। ਉਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਬੇਅਦਬੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਰੋਕੀ, ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਕੱਢਿਆ, ਸਾਢੇ ਪੌਣੇ ਪੰਜ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤਿੰਨ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਨਿਬੇੜ ਦਿਆਂਗੇ ਤੇ ਹੁਣ ਪੌਣੇ ਪੰਜ ਸਾਲ ਨਿਕਲ ਚੱਲੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਿਬੇੜੀ ਤਿਆ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਚਲੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਦੇਖ ਲਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਧਾਰਮਿਕ ਸੰਸਥਾ ਉੱਦਾਂ ਰਹਿਣਾ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਸੀਆਂ ਵਾਂਗੂ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ।